بسم الله الرحمن الرحيم فإن كانت المنزلة الأولى لا تواتيك ولا تعتريك ولا تسنح لك عند أول نظرك. گفتگو ہو رہی تھی بشر ابن معتمر کے رسالے میں جو باتیں لکھی ہے بلاغت کے بارے میں, تو بشر ابن معتمر کی باتوں میں سے کل ہم نے بتایا کہ اس نے کہا وَكُنْ فِي مَنَازِلَ ثَلَاثَةَ, تم تین منزل میں رہو. پہلی منزل بتا دیا فَإِنَّ أُولَى الثَّلَاثَةِ أَنْ يَكُونَ لَفْظُكَ رَشِيقًا عَذْبًا وَفَخْمًا, آپ کی بات کریں تو آپ کا لفظ عمدہ خوبصورت مزیدار میٹھا ہونا چاہیے, اور وَيَكُونُ مَعْنَاكَ ظَاهِرًا مَكْشُوفًا قَرِيبًا مَعْرُوفًا, اور آپ کا معنی بھی واضح و روشن اور نزدیک ہو, معروف ہو. یہ منزلہ اولا ہے. تو یہاں سے بشر ابن معتبر کہتا ہے فَإِنْ كَانَتِ الْمَنْزِلَةُ الْأُولَى لَا تُوَاتِيكَ, اگر پہلی منزل آپ کے لیے عارض نہیں ہوا, یعنی آپ کے لفظ خوبصورت نہیں ہو سکا, لفظ اور اس کے معنی ظاہر و مکشوف نہیں ہو سکا, ولا تعتریکا, اور پہلی منزل آپ پر لاحق نہیں ہوا. تو آتی منع عارض ہونا, تعتری منع لاحق ہونے کا معنی ہے. ولا تسنح لك عند اول نظرك, آپ کی پہلی نظر میں, ابتدائی نظر میں پہلی منزل پیش نہیں آیا. تسنح من پیش آنا, لا تسنح یعنی پیش نہیں آیا. ولا تسنح لك عند اول نظرك, آپ کی ابتدائی نظر میں پہلی منزل پیش نہیں آیا. وفی اول تکلف کا, اور آپ کے ابتدائی زحمت میں وہ آپ کے ہاتھ نہیں آ سکا. اب یہ دیکھو جملے شرطیہ, چار سطر میں جملے شرطیہ, جزا جو ہے آخر میں بتائیں گے. دیکھو یہ اتنا مشکل عبارت بنائے انہوں نے, خود بلاغت کی باتیں کرتے ہیں لیکن عبارت عمل نہیں مشکل بنے, عمل نہیں کیا. تو یہ فَإِنْ كَانَتِلْ سے جملے شرطیہ شروع ہوا ہے, جملے جزا کا انتظار کرو, بس 10 بجے جملے جزا آئے گا. ابھی 9 بجے ہے, تو آدھا پیج عبارت پڑھنے کے بعد جملے جزا آنے والا ہے. تو بشر ابن معتمر کہتا ہے کہ اگر پہلی منزل آپ کو عارض نہ ہو سکا اور آپ پر لاحق نہ ہوا, پیش نہیں آیا آپ کی ابتدائی زحمت میں, وَتَجِدُ اللَّفْظَةَ لَمْ تَقَ مَوْقِعَهَا, اور آپ نے لفظ کو پایا کہ وہ اپنی جگہ میں واقع نہیں ہو رہا, وَلَمْ تَسِلْ إِلَىٰ قَرَارِهَا وَإِلَىٰ حَقِّهَا, اور وہ لفظ اپنے مقام اور اپنے جگہ تک متصل نہیں ہو رہا ہے. وَلَمْ تَسِلْ یعنی وہ ملتا نہیں ہے, إِلَىٰ قَرَارِهَا اپنے مقر اور ٹھہرنے کی جگہ میں نہیں آ رہا ہے, وَإِلَىٰ حَقِّهَا اور اس کے اپنے حق تک نہیں پہنچ رہا ہے. وہ حق کیا ہے, من اماکن حل مسوقت لہا, ان جگہوں میں سے جو اس لفظہ کے لیے, اس لفظ کے لیے لایا گیا ہے. والقافیہ لم تحل فی مرکزہا وفی نصابہا, اور اگر آپ شعر پڑھنا ہے تو شعر کا قافیہ اپنے مرکز میں داخل نہیں ہو رہا ہے, وفی نصابہا اور اس کے نصاب میں واقع نہیں ہو رہا ہے. ولم تصل بشکلہا, اور وہ اپنی شکل کے ساتھ متصل نہیں ہو رہا ہے. وَكَانَتْ قَلْقَةً فِي مَكَانِهَا, قَلْقَةً کہتے ہیں پریشان اور بے چین ہونا, اور وہ لفظ اپنی جگہ میں بے چین ہے, پریشان ہے, اپنی جگہ میں ٹھہر نہیں رہا ہے. قَلْقَةً مطلب پریشان, ہاں پریشان, بے چین ہونا. تن من موضعها وكانت قلقة نافرة, یہ اس پر خبر کانت پر آتو ہے, اور وہ لفظ اپنی جگہ سے نفرت کرتا ہے. اب یہ سارے جو الفاظ ہم نے یہاں تک عبارت پڑھی ہے نا, وہ سب جملے شرط ہے. جزا یہ ہے فلا تکرہا علی اکتساب الاماکن, تو ان الفاظ کو جگہ غصب کرنے پر مجبور نہ کرو.
जब अल्फाज अपनी जगह में नहीं आ रहा है, जब मंजिल उला में आपको कोई मुश्किल पेश आ रहा है और अल्फाज अपनी जगह तक नहीं पहुंच रहा है और काफिया अपने मकाम में मरकज में आ नहीं रहा है, जी मुश्किलात है तो उसको छोड़ दो। मतलब ये है कि उसको ज़बरदस्ती नहीं करो। फला तो कुरिहा आला इक्तिसाबिल अमाकिन, उन जगहों के गसब करने पर मजबूर ना करो। गसब करना पता है, किसी से बगैर इजाज़त के माल छीन छीन कर खाना पीना, उसको गसब कहते हैं। तो ज़बरदस्ती छीन लिया तो उसको डाका कहता है उर्दू में, अगर बगैर इजाज़त के इस्तेमाल करे उसको अरबी में गसब कहते हैं। तो गसब माने आम है, यानी किसी की इजाज़त के बगैर माल इस्तेमाल करना। तो यहाँ तो किसी के माल खाने की बात तो नहीं है, इधर तो इस्तेआरा इस्तेमाल किया है कि अल्फाज को अल्फाज की जगह को गसब करने पर मजबूर ना करे, यानी वो अल्फाज उसकी अपनी जगह नहीं है, किसी और की जगह पर बैठाना उसका गसब शुमार होगा ना। जगह गसब जी किया है, एक की जगह पर दूसरा बैठ गया। तो क्या हुआ, बिश्र ने मोतमिन ने जो बात की कुछ समझा। फा इनकाना तिल मंजिलतुल उला ला तुआतीक, ये जुमले शर्त है। फला तुकरिहा अला इक्तिसाबिल अमाकिन, ये जुमले जजा है। बात समझ में आ रहा है नहीं आ जी रहा समझ है? रहा है। देखो ये सारे मुश्किल अल्फाज इबारत है, इसका तर्जुमा कोई नहीं कर सकता, इसीलिए आप जब भी नेट पर सर्च करें, सारे असातिद ने इस इबारत को छोड़ के आगे आगे बढ़ा है। जी हाँ, हाँ अभी आप ज़बरदस्ती हम पढ़ रहे हैं इसको, इसको समझो, वही मुश्किल है। फला तुकरिहा अला इक्तिसाबिल अमाकिन व नुज़ूल फी गैर अवतानिहा, और इसको अपने वतन के अलावा कहीं और उतारने की कोशिश ना करो, मजबूर ना करो। फला तुकरिहा अला इक्तिसाबिल अमाकिन व नुज़ूल, पढ़ो, ये इक्तिसाब रातु है। फला तुकरिहा, उसको मजबूर ना करो, अन्नुज़ूल फी गैर अवतानिहा, अपने वतन के अलावा उतरने पर मजबूर ना करो। फ़इन्नका इज़ा लम तताअदा कर्ज़ शेरिल मौज़ून, बेशक अगर आप फ़न शायरी मौज़ून आपके लिए दस्तरस नहीं है, अता होने का मतलब दस्तरस नहीं है, जी शेर मौजून वजन वाला शेर आप नहीं बना सकते हैं, वलम ततकल्लफ इख्तियार अल कलाम अल मंसूर, और आप कलाम मंसूर के नसर वाले कलाम के इख्तियार करने पर आपने आप को तकलीफ नहीं दे सकते हैं। तो लम यब का बितर्क ज़ालिक अहदुन, तो इन चीज़ों को छोड़ने पर कोई भी आपकी बुराई नहीं करेगा। यस मसलन नहीं कहेगा कि अमल हुसैन ने शेर नहीं पढ़ा, इसने नसर नहीं लिखा, छोड़ दो। बस कहते हैं बिशर मोतमिर की नसीहत ये है कि भाई अगर आप सही तरह बोल नहीं सकते हैं, तो सही छोड़ो। तरह शेर नहीं पढ़ सकते हैं, तो खाम खास ज़बरदस्ती क्यों करते, बस छोड़ दो। छोड़ने से कोई आपकी बुराई नहीं करेगा। अम्मा अगर आपने ज़बरदस्ती गलत गलत शेर पढ़ लिया, शेर की जो फन है उसके खिलाफ बोल तो दिया, बुराई कहेगा। या खिताबत में या लिखाई में बहरहाल ज़बरदस्ती गलत पलत तरीके से बोला और शेर लिखा, तो छोटे लोग भी आपकी बुराई करेंगे, जो आपसे कमतर है वो भी आपकी बुराई में मुंह खोलेंगे और कहेंगे भाई इसने ये किया वो किया। तो बेहतर क्या है, अगर अच्छी तरह बोल नहीं सकते, अच्छी तरह लिख नहीं सकते हैं, तो छोड़ना चाहिए। हाँ अगर छोड़ दे तो कोई भी बुराई नहीं करेगा। जी वइन अंत तकल्लफ्तहु, अगर आपने तकल्लुफ किया यानी अपने आप को जहमत में डाला, वलम तकुन हाज़िकन मतबूअन, और वो अल्फाज नहीं, वलम तकुन हाज़िकन मतबूअन यानी आप माहिर नहीं हो, हाज़िक कहते हैं माहिर, आपके अंदर महारत और तबीयत फितरत नहीं है, वला मुहकिमन लिसानक, और आपकी जबान भी पक्का नहीं है, बसीरन बीमा आलय का उमालक यानी वलम तकुन बसीरन, ये सब तकुन की खबर है, खबर पर आतु है, और तुम अपने ज़रर की चीज़ों पर और अपने यानी फ़ायदे की चीज़ों पर आगाह नहीं है, क्योंकि आलय का मालका आला ज़रर के लिए है, लाम जी मनफात के लिए है। तो
तो इबारत ये होगा लम तकुन बसीरन बिमा अलैका व मालका, यानी आप आगाह नहीं है उन चीज़ों के बारे में जो आपके ज़रर में होंगे या फ़ायदे में हैं, उसके बारे में कुछ पता नहीं है। तो फिर भी आपने आप अपने आप को जहमत में डाल के कुछ लिखा बोला तो आपका, हाँ तो जवाब देखो इन अंत तकल्लफ, तो ये जुमले शर्त है आपका मन अंत अकल्लु ऐबन मिन्हु, ये जज़ा है कि आपसे ऐब निकालेगा वो शख्स, मन अंत अकल्लु ऐबन मिन्हु, वो शख्स जो आप उससे ऐब में कमतर है, यानी वो बंदा ऐब ज़्यादा वाला है, वो भी आपसे बुराई निकालेगा, वो कहेगा भाई तुमने ये किया वो किया कहकर आपकी ज़्यादा बुराइयाँ करेगा। मन अंत अकल्लु ऐबन मिन्हु, यानी आपकी बुराई तो उस बंदे से भी कमतर है, यानी वो ज़्यादा खुद बुराई वाला है, वो आपकी बुराई करेगा। वरा मन हुआ दूना का अन्न हु फौका, और वो शख्स देख लेगा जो आपसे कमतर है, वो अपने आप को आपसे बड़ा समझेगा, हाँ इससे मैं बड़ा हूँ, उसने इतनी गलतियाँ की है, मैंने कम गलती की या मेरी गलती नहीं है और मैं इससे फोकियत रखता हूँ, ऐसी बातें करेगा। इसलिए मुनासिब ये है कि अगर आपका दिल नहीं चाह रहा है कोई शेर पढ़ने का और शेर अपनी जगह में नहीं आ रहा है और अल्फाज बेहतर नहीं हो रहा है तो असलन छोड़ दो, बस थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, फिर आपकी तबीयत में नशात आएगी। नशात तो पहले पढ़ा था ना, आपके अवकात में से जो नशात का टाइम है उसको ले लो। नशात का माने यानी हशाश बशाश हो, दिल चाहता हो, मूड सही हो, आजकल के इस्लाम कहते हैं ना मूड ठीक हो जाए तो इंसान का दिल चाहता है कि कुछ पढ़े, कुछ बोले, कुछ लिखे, तो उस टाइम का इंतज़ार करना चाहिए, मूड सही होने का इंतज़ार करो। जब मूड ख़राब है, मूड आप है, तो मूड आप है तो खामोश रहना ही बेहतर है। فَإِنِ ابْتَلَيْتَ بِأَنْ تَتَكَلَّفَ الْقَوْلَ وَتَعَاطِي الصَّنْعَةَ, अगर आपने अपने आप को मुब्तला किया, इब्तला यानी गिरफ्तार किया, कि भी अंत तकल्लफ़ अल-क़ौल, बोलने की ज़हमत करने में अपने आप को गिरफ्तार किया, यानी खामखा बोलने की कोशिश की, वताआते सनआ और सनअत शायरी अंजाम देने की कोशिश की, वलम तस्मह लका तिबा फी अव्वल वहलतिन, और आपकी तबीयत इब्तिदाई मोहलत में इजाज़त नहीं देती है। तबीयत तो ख़राब है, मूड ख़राब है, फिर भी आपने कुछ बोलने की ज़हमत की, व तअस्सा अलैक बाद इहालत अल-फिक्रती, और आप पर नाफरमानी करती है तबीयत, व तअस्सा यानी तबीयत नाफरमानी करती है, बाद इहालत अल-फिक्री, फिक्र के हवाला करने के बाद, यानी आप सोचने के बाद भी आपके जहन में कुछ बात नहीं आ रही है, बस फिक्र ने नाफरमानी शुरू की है, तो क्या करेगा, फला तअजल वला तज़जर, तो जल्दी ना करो, फला वला तज़जर और दिल तंग मत हो जाओ, यानी आप ये नहीं सोचो भाई मैं हमेशा के लिए बेकार हूँ, कुछ नहीं बोल सकता हूँ, कुछ नहीं लिख सकता हूँ, ये नहीं सोचो, बल्कि वदाउहु बिबयाज़ यौमिका व सवादि लैलिका, इसको छोड़ दो अपने दिन के सफ़ेदी पर और रात की तारीकी पर, मतलब ये है कि आने वाले दिनों पर छोड़ दो, आने वाले रातों पर छोड़ दो, समझ में आ रहा नहीं आ रहा है, दाहु इसको छोड़ दो, यानी ये बोलना छोड़ दो, दाहु की ज़मीर कौल की तरफ लौटो, कौल और शेर पढ़ना बोलना अपने दिन के सफ़ेदी पर छोड़ दो और रात की तारीकी पर छोड़ दो, यानी आने वाले दिन और रातों पर छोड़ दो, व आविद हो इंद नशाती का व फराग बालिका, और आप वापस पलट जाओ जब आपके जहन जो है नशात पैदा करे, नशात यानी हशाश बशाश हो जाए तो वापस हो जाओ, व फराग बालिका, और आपके जहन जब फारिग हो जाए तो उस चीज़ की तरफ वापस आ जाओ, فَإِنَّكَ لَا تَعْدَمُ الْإِجَابَةَ وَالْمُوَاتَاتِ, बेशक आप इजाबत और मुआतात से खाली नहीं है, ला तअदमुल इजाबा यानी इजाबत से, इजाबत का मतलब यानी तबीयत को जवाब देने से तुम खाली नहीं हो, मुआतात का मतलब आपस में मशवरा, त
तबीयत के साथ अपने फितरत के साथ यानी हमकारी मुआतात का असल हमकारी करने से खाली नहीं हो। इनकानत हुना का तबीयत, अगर यहाँ पे कोई तबीयत हो, औ जरई तमिन सनाअति अला इर्किन या सनअत शेर में से कोई चीज़ आपके रगों में जारी हो। सन इर्कत रक, रक में इंसान, चूँकि सनअत शेर तो हर कोई शायर तो नहीं हो सकता है ना, बल्कि फितरतन ज़ातन इंसान में शायरी की सिफत होनी चाहिए। शेर शायरी तो हर कोई नहीं कर सकता है। हाँ, मैं भी नहीं कर सकता हूँ, आप भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग बैठे बैठे शेर पढ़ सकता है। और इसको खुदा दादी कुदरत कहते हैं, खुदा ने बाज़ इंसानों में ये सिफत रखा है। तो इसको साहिब किताब कह रहे कि बिशर इब्न मुतमिर ने अपने रिसाले में लिखा कि अगर आपके पास शेर पढ़ने की कोई चीज़ आपके रगों में जारी हो, रगों में जारी हो का मतलब यानी आपके फितरत में मौजूद हो, मौजूद हो, तो दोबारा शेर पढ़ने की कोशिश करो। अगर आपकी तबीयत ख़राब है, मूड सही नहीं है, तो छोड़ दो। फिर जब आपके आपकी तबीयत हशाश हो जाए, हशाश पशाश हो जाए, मूड सही हो जाए, तो दोबारा वापस आ जाए। فَإِن تَمْنَعَ عَلَيْكَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْ غَيْرِ حَادِثِ شُغْلٍ عَرَزَ وَمِنْ غَيْرِ طُولِ إِهْمَالٍ فَالْمَنْزِلَةُ الثَّانِيَةُ کہتے ہیں فَإِن تَمَنَّعَ نون پر شدت ہے میرے خیال میں فَإِن تَمَنَّعَ عَلَيْكَ بَعْدَ ذَلِكَ پھر بھی آپ پر تمنع ہو جائے تمنع یعنی منع سے ہے نا وہی باب تفاعل سے لیا ہے یا منع तमन्ना माजी का सिवाय तमन्ना आलय के बाद ज़ालिक इसके बाद भी आप पर ये चीज़ें ना आ सकी यानी इनकार हो जाए मिन गैर हादिसे शुग़ल आरज़ा किसी शुग़ल और चीज़ के आरिज़ हुए बग़ैर व मिन गैर तूल इहमालिन और ज़्यादा बेकार छोड़े बग़ैर फिर भी इंसान के लिए इन चीज़ों के पढ़ने का दिल नहीं लगता है तो फल मंजिलतु सालिसा फिर तीसरी मंजिल की जगह है। अब ये दूसरी मंजिल भी हासिल नहीं हुआ तो मंजिल सुगुम में जाएगा। अंत तहव्वल मिन हाज़िहि सना इला अशहस सनाअत इलैका व खफ़िया अलैक तो इस सनअत से आप तब्दील हो जाए। हाँ, तब्दीली आ जाएगी पाकिस्तान की तरह। हाँ। तो तीसरी मंजिल में जाना पड़ेगा। हाँ, दूसरी मंजिल में भी आपको जगह नहीं मिली तो अंत तहव्वल मिन हाज़िहि सना इस सनअत से आप तब्दील हो जाए इला अशहस सनाअत इलैका उन सनअतों की तरफ जो ज़्यादा आपकी दिल चाहता है। अशहा यानी शहवत से है ना, यानी इंसान जिन सनअतों को बयान करने की शौक़ रखता है उसकी तरफ जाए। वह अखाफिया अलैका और उन सनअतों की तरफ जाए जो आप पर सबसे आसान है, हल्का है। क्योंकि लअन्न नुफूस ला तजूदु बिमकनूनहा मअ रग़बती क्योंकि इंसान की नफ्सें, नुफूस जमे नफ्स है, नफ्सें ला तजूदु बिमकनूनहा मअ रग़बा नफ्स अपने अंदर छुपाई हुई चीज़ों को जूद नहीं करेगा यानी सखावत नहीं करेगा मअर रग़बा रग़बत के साथ। वला तस्मह बिमखज़ूनहा मअर रहबा और जूद और नफ्स जो है अपने ज़खीरा किए हुए चीज़ों को रहबत यानी डर और खौफ के साथ उसको बख्शिश नहीं करेगा। कमा तजूद बिही माल महब्बत व शहवा जिस तरह इंसान के नफ्स शहवत के साथ हो या किसी के मोहब्बत में गिरफ्तार हो उस वक़्त जूद करती है, ऐसा नहीं है। हाँ, मोहब्बत व शहवत में इंसान के अपने अंदर की चीज़ें बाहर आएगी लेकिन दूसरे जो हालात है उसमें रग़बत की सूरत में ज़रूरी नहीं है कि इंसान के दिल में इंसान के तबीयत में जो कुछ है वो बाहर ज़ाहिर हो जाए, ऐसा नहीं है। फहा कज़ा हाज़ा बस ये भी इसी तरह है। बस यहाँ तक
बात ख़त्म हो गई है, बिश्र इब्न मुतबिर की बातें यहाँ तक ख़त्म है, नहीं एक एक पैराग्राफ बाकी है। وَيَنْبَغِي لِلْمُتَكَلِّمِ أَنْ يَعْرِفَ أَقْدَارَ الْمَعَانِي यहाँ ये आखिरी पैराग्राफ है, बिश्र इब्न मुतबिर की बातें हैं, फिर ये मुकम्मल बहस ख़त्म हो जाएगा आखिर में। وبعد के बाद साहिब किताब ने इस पर मज़ीद कुछ अपनी बातें इजाफा किया है। हाँ यहाँ से बिश्र इब्न मुतबिर फरमाते हैं मुतकल्लिम के लिए मुनासिब है कि वो मानी के अंदाज़ों को जाने और अल्फाज के अकदार को जाने और मुस्तमईन का भी अंदाज़ा करे। अकदार जमा कादिर है, कादिर का माना यानी अंदाज़ा, तो तीन चीज़ों का अंदाज़ा होना चाहिए, एक मानी का अंदाज़ा हो, दूसरा सुनने वालों का अंदाज़ा हो, तीसरा हालात का अंदाज़ा हो। फिर ये तीन अंदाज़ा एक दूसरे के बराबर करे तो बलागत हासिल होगा, यही मुक्तज़ाए हाल है, यानी मानी का अंदाज़ा गिरी और अल्फाज इन दोनों को बराबर करना है। उसके बाद सुनने वालों को देखो आपके सुनने वाले अच्छे पढ़े लिखे हैं या जाहिल अहमक लोग हैं, और हालात का भी अंदाज़ा करें, भाई ये हालात जो है ज़्यादा बोलने का हालत है, कम बोलने का है, असलन लोग सुनने का दिल चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, ये भी देखना है ना। बस जो भी मौका मिल जाए खड़े होकर बोलते रहे तो कुछ लोग जो है नीचे से गालियां भी दे सकते हैं, अगर बुलंद आवाज़ में गाली ना दे तो खामोशी में भी हाँ अपने दिल में भी गाली देगा। तो ये इन अंदाज़ों को मालूम करना चाहिए। وَيَنْبَغِي لِلْمُتَكَلِّمِ أَنْ يَعْرِفَ أَقْدَارَ الْمَعَانِي متکلم کے لیے مناسب ہے معانی کے اندازے کو جان لے، یعنی معانی جو آپ بیان کرنا چاہتے ہیں وہ مشکل علوم میں سے ہے، آسان ہے، فلسفہ ہے، منطق ہے، احکام ہے، یہ معلوم ہونا چاہیے۔ وَيُوَازِنَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ أَقْدَارِ الْمُسْتَمِعِينَ وَبَيْنَ أَقْدَارِ الْحَالَاتِ پھر معانی کے اندازہ को मुस्तमईन के अंदाज़ा और हालात के अंदाज़े के बराबर करना चाहिए, युवाज़िम यानी वज़न करना चाहिए। फ़याज अला लिकुल तबक़तिन मिन ज़ालिका कलामान फिर हर ग्रोह के लिए इसमें से कुछ कलाम करार दे दे, हर ग्रोह के लिए अपने मुनासिब कलाम करार देना है। वलिकुल हालतिन मिन ज़ालिका मक़ामान और इन हालात में से हर एक के लिए अपना मकाम करा दे दे। हत्ता युकस्म अकदार कलाम अला अकदार मानी ताकि कलाम के अंदाज़ों को मानी के अंदाज़ों पर तकसीम करे। व युकस्म अकदार मानी अला अकदार मकामात फिर उसके बाद मानी के अंदाज़ों को तकसीम करे हालात और मकामात के अंदाज़े पर व अकदार मुस्तमईन और सुनने वालों के अंदाज़े पर उसको तकसीम करने अला अकदार तिलकल हालात इन हालात के अंदाज़ों पर। बस यहाँ तक बिश्र इब्न मुतबिर के रिसाले से जो कुछ बातें हैं वो ख़त्म हो गया। व बादू यानी इसके बाद बिश्र इब्न मुतबिर की बातें ख़त्म हो गए, उसके बाद साहिब किताब जवाहिरुल बलागा वाले अपनी बातें कुछ इजाफी बातें करके फिर जाके इंशाल्लाह असल गुफ्तगू शुरू होंगी इल्म मानी के बारे में। وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.